दोस्तों, हम एक सिंगल बैटरी को लेते हैं, फिर इसके हाथ को काट देते हैं और इसके कपड़े को उतार कर नंगा कर देंगे। फिर इसके हाथ में पाइप डालकर इसे कस के बांध देंगे। अब इसमें पानी भरना चालू करेंगे। अब आप देख सकते हैं सिंगल बैटरी का हाल ये गोल मोटोल हो गया है। अब ये काफी बड़ा हो गया है, जिसके कारण इसके चश्मे से पानी निकलने लगता है, जिसके कारण ये फट जाता है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें।